हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज के इस वीडियो में बात करते हैं ऐसे लोगों की समस्या जिनको बलगम जो निकलता है वो नमकीन सा होता है, हमेशा नहीं निकलता। ऐसे लगता है कि जैसे गले में कुछ जब फंसा हुआ है तो जब उसको निकालने के लिए जब खखारते हैं तो जो बलगम आती है वो नमकीन जैसी होती है। पूरी बात समझते हैं कि क्यों नमकीन जैसा बलगम आता है और उसका निजात क्या है। वीडियो अंत तक देखिए, पूरी बात ठीक से समझ में आ जाएगी। तो देखिए, जो बलगम है वो नमकीन नहीं होता है, लेकिन नमकीन हो जाता है। क्यों, उसी को समझते हैं। तो देखिए, जो आँख है, आँख के यहाँ पे ये वाला जो पोर्शन है, इस तरफ वाला जो पोर्शन है, यहाँ पे पाई जाती है टीयर ग्लैंड। उस टीयर ग्लैंड से लगातार आंसू निकलते रहते हैं और पूरी आँख को भिगोते हैं। फिर इस तरफ, यानी पूरी यहाँ से निकलेंगे, पूरी आँख को भिगोएंगे और भिगोने के बाद इधर से कलेक्ट होके फिर नोज के थ्रू पेट में चले जाते हैं और थ्रोट से होते हुए। यानी टीयर ग्लैंड का सिक्रीशन पहले पूरी आँख को भिगोएगा, फिर उसके बाद इधर जो कैनाल है उसमें इकट्ठा होगा। इकट्ठा होने के बाद नोज में आएगा, नोज से थ्रोट में आ जाएगा, फिर थ्रोट से पेट में चला जाएगा। तो इस तरह से नॉर्मल प्रोसेस है। कुछ लोगों में क्या होता है कि जो चेहरा है ना, इस चेहरे में साइनस पाए जाते हैं, उनमें इन्फेक्शन हो जाता है। साइनस टोटल 4 जोड़ी होते हैं। यहाँ पे जो पाया जाता है, ऊपर पे जो पाया जाता है उसको फ्रंटल साइनस बोलते हैं। यहाँ पे जो नोज में पाया जाता है, यहाँ पे जो एरिया है इसमें जो पाया जाता है इसको एथमॉइड साइनस बोलते हैं। और इधर वाला जो पोर्शन है, इधर भी एक साइनस पाया जाता है, उसको मैक्सिलरी साइनस बोलते हैं। और कान के जस्ट थोड़ा सा आगे इधर वाले पोर्शन में पाया जाता है एथमॉइड साइनस। इस तरह से कुल 4 जोड़ी साइनस होते हैं, यानी कुल 8 साइनस होते हैं। साइनस इसलिए पाए जाते हैं कि जो चेहरे की जो हड्डियां हैं उनका टोटल वजन कम हो जाए, इसलिए छोटे छोटे स्पेस पाए जाते हैं। कुछ लोगों में क्या होता है कि जो साइनस है उसमें इन्फेक्शन हो जाता है और इन्फ्लेमेशन हो जाता है, उसी को साइनोसाइटिस बोलते हैं। तो जिनको भी समस्या साइनोसाइटिस की है, जैसे इधर जो नोज वाला जो है एथमॉइड साइनस है, अगर उसमें इन्फेक्शन हो गया है तो जो आँखों वाला जो स्राव है जब कलेक्ट होता है ना, कलेक्ट होके नोज के थ्रू थ्रोट में आता है और थ्रोट से पेट में चला जाता है। उसी दौरान अगर आप खखारते हैं तो होगा क्या कि जो बलगम निकलता है उस बलगम में आंसू वाला जो मटेरियल है वो भी लग के तब वापस आता है, तब जीभ तक आ जाता है, या जीभ का जहाँ अंत वाला पोर्शन है वहाँ तक आ जाता है तो नमकीन लगने लगता है। और जीभ का जो आगे वाला पोर्शन है वो मीठे के लिए एक्टिव है, लेकिन लास्ट वाला पोर्शन जहाँ से जीभ जुड़ी हुई है ना, यहाँ पे जहाँ पे अंत में जीभ जुड़ी हुई है, वो नमकीन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो अब होता क्या है कि आंसू तो लगातार जा रहे हैं ना, और जब आप खखारते हैं तो जो कफ निकलता है तो वापस मुंह की तरफ जब आता है तो जीभ वाले पोर्शन के अंत वाले पोर्शन जब टच कर जाता है तो कुछ आंसू भी मिल जाते हैं उसमें, इस वजह से नमकीन लगता है। तो थ्रोट में जो कफ आता है वो नमकीन हो जाना आंसू की वजह से है। तो आंसू कंटिन्यूअसली बनते रहते हैं दोनों आँखों में। अगर नहीं बनेंगे तो नुकसान क्या है कि आंखें जो पलकें जो झपकती हैं इसमें पेन होने लगेगा। और ख़ास बात, जो आँख का जो कार्निया होता है ना, उसको ब्लड सर्कुलेशन नहीं होता है, ब्लड सप्लाई नहीं होती है, उसको ऑक्सीजन डायरेक्ट लेना पड़ता है एयर से। तो एयर से डायरेक्ट लेना पड़ता है ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन ले, इसके लिए ज़रूरी है कि जो कार्निया है वो नम रहे। तो इस तरह से जो कफ है, जो बलगम है, वो नमकीन सा निकलता है। कभी कभार होता है 24 घंटे में या 12 घंटे में 1 से 2 बार होगा। तो इस तरह से जो नमकीन बलगम निकलता है उसके पीछे का जो रीज़न है कि साइनस में इन्फेक्शन है ना। तो साइनस में इन्फेक्शन होने की वजह से टीयर्स मिक्सअप होके जो जहाँ पे जीभ जुड़ी हुई है वहाँ तक पहुँच जाता है और नमकीन सा लगता है। तो इसके लिए होम्योपैथी में अच्छी दवा है। अब इसको ठीक करने के लिए क्या होगा कि आपको साइनस को ठीक करना पड़ेगा। साइनस में जो इन्फ्लेमेशन है, जिसको साइनोसाइटिस बोलते हैं, उसकी दवा करनी पड़ेगी, तब जाके समस्या से निजात मिलेगी।
और साइनोसाइटिस से निजात के लिए या फिर ये जो नमकीन वाला बलगम है इससे निजात के लिए होम्योपैथी में बहुत अच्छी सी दवा है, आप उसको लेके यूज़ करें, ज़रूर लाभ मिलेगी। तो जो पहली दवा है काली बाइक्रोम, काली बाइक्रोम 30 पावर की आप ले लीजिए, इसको सुबह और शाम लीजिए। और दूसरी दवा है स्टिक्टा पल्मिनोरिया, इसको भी 30 पावर की ले लें, इसको दोपहर और रात यूज़ करें ना। और तीसरी दवा है R49 ड्रॉप्स ले लें और इसका जो 15-15 बूंद 3 टाइम यूज़ करें। तो इन 3 दवाओं से जो आपके बलगम की जो समस्या है, जो नमकीन बलगम आता है, उससे निजात मिलेगी। तो इस तरह से आप इस समस्या से निजात पा सकते हैं और समस्या को जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। तो इसी तरीके की और वीडियो पाने के लिए प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। यहाँ तक देख रहे होंगे तो बात समझ में भी आ रही होगी। सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स को भी शेयर करें। और आपकी जो भी दिक्कत है आप कमेंट बॉक्स का यूज़ करें, कमेंट बॉक्स में लिखिए और आपकी समस्या का प्रॉबल सलूशन दिया जाएगा। तो आपने पूरा वीडियो देखा, थैंक यू।